मिस्टर राहुल प्लीज पिक अप द कॉल। राहुल जी आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए। राहुल जी, राहुल जी आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए। राहुल जी प्लीज़ रिसीव द कॉल। राहुल जी